ऐसे लोग जिनकी खांसी बिस्तर पर सोते ही बढ़ जाती है, इस कारण से उनको जब भी नींद आने लगती है तो डर सा लगा रहता है। बिस्तर पर सोते ही खांसी इतनी तेज हो जाती है कि उनको या तो कुर्सी पर बैठ के सोना पड़ता है या फिर नींद नहीं आती घूमते रहने के कारण। ऐसे लोगों के लिए होम्योपैथी की दवा है क्रोटोन टिग्लियम। 30 पावर की ले लें, सुबह 4 बूंद लें तो ये क्रोटोन टिग्लियम से जो सोते ही खांसी बढ़ जाती है उसमें आराम मिलेगा और खांसी ठीक हो जाएगी।